तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका आज के वाइबर पीसी की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 78,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड। तो गाइस ये पीसी जिनका है उनका नाम है मिस्टर शुकन और वो रहने वाले हैं गुजरात भावनगर के। तो गाइस चलिए देखते हैं हमने इस पीसी में कौन से कंपोनेंट जो है वो यूज़ किए हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और हमारा पीसी बिल्ड की वीडियो कैसी लगी ये कॉमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइस आपने देखा हमने इस पीसी में कौन से कंपोनेंट जो है वो यूज़ किया है। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस कर देना ताकि आपको ऐसी पीसी बिल्ड की वीडियो और देखने को मिले। तो गाइस अगर आप भी ऐसा पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो तो ऊपर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर देखने को मिल जाएगा, आप उसे व्हाट्सअप और कॉल दोनों कर सकते हो। मंडे टू सैटरडे 10 AM to 7 PM तक हमारी शॉप जो है वो ओपन रहती है। तो गाइस अगर आप ऑनलाइन जो है परचेस करना चाहते हो तो वेबसाइट की लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है www.viberpc.in पर, जहाँ अगर आप परचेस कर सकते हो। सभी तरह के अलग अलग कंपोनेंट्स भी आपको वहीं पर देखने को मिल जाएंगे, तो वो भी आप बाय कर सकते हो। तो आप अगर हमारी शॉप पर जो है विजिट करना चाहते हो तो अहमदाबाद में हमारी 2 ब्रांचेज है, एक थलतेज और दूसरी निकोल। तो दोनों शॉप पर अगर आप विजिट कर सकते हो, अपना ड्रीम पीसी जो है वो बाय कर सकते हो। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक